जय सच्चिदानंद जी, जैसा कि आपको पता है हमें गऊओं को बरसाने भेजना होता है गऊ हॉस्पिटल, क्योंकि हमारे यहाँ काफ़ी कुछ फैसिलिटी नहीं है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक भी दिन ऐसा नहीं जा सकता जिस दिन हमारे पास केस ना हो, और हर बार वही होता है, इमरजेंसी वाले केस हमें पहले भेजने होते हैं। जो केस 2 दिन 3 दिन रुक सकते हैं उनको हम शेल्टर पर ही रोक देते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं हमारे पास जल्दी दूसरी एम्बुलेंस हो, क्योंकि एम्बुलेंस एक है और केस बहुत ज़्यादा। सुनकर तब बहुत दुख लगता है जहाँ एम्बुलेंस नहीं पहुँच पाती और पशु की मौत हो जाती है।